तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं न्यू चैप्टर दैट इज साउंड। तो साउंड को आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। इस चैप्टर को हम लोग आज शुरू करेंगे साउंड, और इस चैप्टर साउंड में हम लोग बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे जो बहुत न्यू होंगे और बहुत इंटरेस्टिंग। साउंड बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपको बहुत मजा आने वाला है इस चैप्टर में। तो शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि व्हाट इज साउंड। साउंड क्या है? व्हाट इज दिस साउंड? साउंड इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी। साउंड क्या है? साउंड एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो प्रोड्यूस करता है विद द हेल्प ऑफ वाइब्रेटिंग सोर्स। साउंड क्या है? साउंड इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी that is produced by vibrating source. ओके, सो हम लोग ने क्या बोला? हम लोग ने साउंड को क्या बोला? हम लोग ने साउंड को एक डेफिनेशन के रूप में बताया कि साउंड एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। सबसे पहले तो हम लोग ने बात की कि साउंड एक क्या है? एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो क्या प्रोड्यूस करता है, जो कैसे प्रोड्यूस होता है? विद द हेल्प ऑफ, कैसे प्रोड्यूस होता है? विद द हेल्प ऑफ वाइब्रेटिंग सोर्स। विद द हेल्प ऑफ वाइब्रेटिंग सोर्स द साउंड इज प्रोड्यूस। ओके, अब साउंड के साउंड ऐसे तो नहीं है कि बस साउंड आ गया हमने ऐसे बोल दिया। साउंड में कुछ मीडियम्स होते होंगे, किसी की हेल्प से हम लोग साउंड को प्रोड्यूस करते हैं। तो किसके हेल्प से हम लोग प्रोड्यूस करते हैं? अगर आप बुक में आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए कि हाउ वी कैन प्रोड्यूस साउंड, कैसे हम लोग साउंड को प्रोड्यूस करते हैं, कैसे हम लोग कम्युनिकेशन करते हैं। जैसे मैं अभी आपसे कम्युनिकेशन कर रही हूँ, किस तरह से कर रही हूँ? विद द हेल्प ऑफ वाइब्रेटिंग सोर्स। साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है? विद द हेल्प ऑफ vibrating source. So I hope you all understood definition of sound and what is sound. Okay, अब हम लोग बात करेंगे कि क्या होती है स्पीड ऑफ साउंड। ओके, what is a speed of sound? ओके, साउंड की स्पीड क्या है? कैसे साउंड किस स्पीड से ट्रेवल करता है? किस स्पीड से? चलने मतलब पता है चलना, किस स्पीड से वो चलता है साउंड। तो साउंड की जो स्पीड है जिसकी वजह से वो चलता है, जिस स्पीड से वो चलता है, दैट इज 340 मीटर पर सेकेंड। दिस इज द स्पीड ऑफ साउंड। ओके, तो 340 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से साउंड ट्रेवल करता है। ओके, तो क्या होगा? अगर आपको एग्जाम में कुछ क्वेश्चन आएंगे कि व्हाट इज द स्पीड ऑफ साउंड एंड व्हाट यू विल राइट 340 मीटर। अगर आपने 340 मीटर लिखा तो आपका मार्क्स कट हो जाएगा, 0 मिलेगा। लेकिन आपने अगर यूनिट लगाया, व्हाट इज अ यूनिट? यूनिट इज मीटर पर सेकेंड। तो ये अगर आपने नहीं लगाया, अगर आप लोग नहीं लगाएंगे तो आपके मार्क्स कट हो जाएंगे। So you have to write the unit also. Then you will what you will write? 340 per second is a unit of sound. Okay, so I hope you all understood what is sound, what is the speed of sound. Now we are going to discuss how we can produce sound. We can produce sound with the help of vibrating source. Okay, ये हम लोग ने पढ़ लिया। अब हम लोग बात करेंगे do liquid, solid and gases also produce sound. क्या लिक्विड, साउंड और गैसेस, क्या लिक्विड और सॉलिड और गैसेस प्रोड्यूस करते हैं साउंड? लिक्विड जैसे कोई टेबल हो गई, सॉलिड जैसे कोई टेबल है, वहाँ पे साउंड होता है प्रोड्यूस। लिक्विड में, गैसेस में तो आई डोंट थिंक दैट साउंड प्रोड्यूस होता है, नहीं होता है। गैसेस में साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है। और कैसे नहीं होता है मैं बताऊँ। और सॉलिड में डेफिनेटली होता है और लिक्विड में यस होता है। साउंड प्रोड्यूस होता है लिक्विड में ऑल्सो। देखो, सबसे पहले क्या क्वेश्चन हम लोग लिख सकते हैं, क्या क्वेश्चन से हम लोग आंसर अपना बना सकते हैं। सबसे पहले सुनिए, डू लिक्विड
क्वेश्चन हो गया कि हम लोग ने क्या क्या लिक्विड, गैसेज और सॉलिड प्रोड्यूस करते हैं साउंड। यस, दे आर प्रोड्यूसिंग साउंड बट गैसेज आर नॉट प्रोड्यूसिंग साउंड। गैस साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं। लिक्विड और गैस, लिक्विड और सॉलिड कैसे करते हैं ये एग्जाम्पल में बताती हूँ। जब भी आप लोग अपनी क्लास में बैठते हो क्या करते हो, जब क्लास में बैठते हो तो एक टेबल जो होती है जिसपे आप लोग अपना हेडअप होता है आपके, तो आप लोग मैम से कहते हो कि मैम कैन आई स्लीप 2 मिनट्स, आप लोग ऐसे बोलते हो ना। तो जब आप लोग अपने टेबल पे ऐसे कान रख के, ईयर रख के ऐसे लेटते हो और जब कोई अपना आपका फ्रेंड आपको डिस्टर्ब करने के लिए नीचे से ठक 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 टाइप का कुछ करता है तो क्या होता है, आपको बहुत तेज साउंड प्रोड्यूस होता है, आपको तेज सुनाई देता है। कैसे सुनाई देता है, क्योंकि वो वाइब्रेट, किसी ने वाइब्रेट किया और आपको साउंड बहुत तेज सुनाई देगा। तो इससे हम लोग, ये एविडेंस है कि हम लोग कह सकते हैं कि साउंड प्रोड्यूस होता है सॉलिड में और किस स्पीड से, बहुत फास्टेस्ट स्पीड से साउंड प्रोड्यूस होता है सॉलिड में और किस स्पीड से, बहुत तेज, फास्टेस्ट। अब हम लोग ने भाई सॉलिड की बात तो कर ली, अब बात करते हैं लिक्विड की। क्या लिक्विड में भी ऐसा कुछ होता है? हाँ, लिक्विड में भी होता है। लिक्विड में कैसे होता है कि मान लीजिए आपने अपने घर में एक बकेट ली, क्या ली, बकेट ली, और उसमें आपने ब्रंच ऑफ कीज रख दिया। क्या रख लिया? कीज रख लिया। और फिर आप जैसे आप ये, और आपने अपना ईयर ऐसे बकेट में डाला, मतलब बकेट पे ऐसे छुआया, तो आपको कैसे साउंड सुनाई, क्या आपको साउंड सुनाई देगा? यस, यू विल हियर द साउंड, यू कैन हियर साउंड। कैसे सुनाई देगा? आप जब ईयर अपना ऐसे करोगे बकेट के अंदर, बकेट के टाइप, बकेट की तरफ, तो साउंड आपको प्रोड्यूस होगा, लिटिल बिट होगा लेकिन प्रोड्यूस होगा। तो क्या होगा, हम लोगों ने कैबिनेट निकाला कि साउंड लिक्विड में भी साउंड प्रोड्यूस होगा बट लिटिल बिट। कितना होगा? लिटिल बिट। कितना होगा? लिटिल बिट। ओके, अब बात करते हैं गैसेस की। क्या गैसेस में भी यही सारी चीजें होती है? नो, गैसेस में साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है। क्या गैसेस में आपने ऊपर एयर में कभी आपने आवाज सुनी, किसी की भी चीज की आवाज सुनी? नहीं, क्योंकि गैसेस में साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है। सिर्फ लिक्विड में उसके 3 मीडियम्स होते हैं, लिक्विड, सॉलिड एंड गैसेस। लिक्विड और सॉलिड में साउंड प्रोड्यूस होता है बट नॉट इन गैसेस। So I hope you all understood what I have tell you right now. Okay, सब अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर, दैट इज सॉरी। तो हम लोग ने क्या पढ़ा आज? सॉरी, नेक्स्ट टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। हम लोग ने आज इंट्रोडक्शन वीडियो था हमारा, ये देखिए, जैसे मैंने लिखा है कि इंट्रोडक्शन, मैंने हाफ लिखा है इंट्रो, मतलब इंट्रोडक्शन ऑल्सो। ओके, सो हम लोग ने आज क्या पढ़ा? हम लोग ने पढ़ा कि व्हाट इज साउंड। ये हमारा छोटा सा लिटिल बिट वीडियो था जिसमें हम लोग ने साउंड के बारे में बात की, व्हाट इज, हाउ वी कैन प्रोड्यूस साउंड एंड व्हाट इज द स्पीड ऑफ साउंड एंड व्हाट आर द मीडियम्स ऑफ साउंड, हाउ वी कैन गिव दैट एविडेंस टू से दैट दिस मीडियम कैन प्रोड्यूस साउंड। तो ये सारी चीजें आज इन्होंने पढ़ा। आई होप यू ऑल अंडरस्टूड व्हाट दीज आर, क्या साउंड है। अब तो आपको साउंड पता लग गया होगा, और अगर आपको साउंड पता चल गया है तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल, शेयर विद योर अदर फ्रेंड्स। अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है मेरा वीडियो, सेल वेल का सारा चैप्टर नहीं पढ़ा है, तो जल्दी से जाके मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो आप लोग मेरे वीडियो को जब भी मेरे ऑल पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन रोज आया करेगा जब भी मैं अपना एक नया वीडियो डालूंगी। सो आई होप ये आपको अच्छा लगा हो। दिस इज ऑल अबाउट टुडे। थैंक यू सो मच फॉर सीइंग माय वीडियो। थैंक यू।